अस्सलामुअलैकुम। आप सब कैसे हैं? अल्लाह पाक हम सबको अपने हिफ्ज़ मान में रखें, आमीन सुम्मा आमीन। आज की रेसिपी मेरी हेल्दी स्नैक्स है जो बहुत कम टाइम में बहुत टेस्टी बनती है। बच्चों के लिए तो बहुत अच्छा है स्नैक्स से। इंशाल्लाह आप ये रेसिपी ट्राई करें। याद से मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें। स्नैक्स बनाना बहुत आसान है। मैं पाव किलो फुटाने ली हूँ और 100 ग्राम पोहा ली हूँ यानी कि चुड़वे। नखल अपने हिसाब से लेना है, मैं 100 ग्राम ली हूँ। और गुड़ और शक्कर भी अपने हिसाब से लेना है और मेवे भी अपने हिसाब से लेना है। सारे मेवे और फुटाने में मिक्स करूँगी एक बाउल में। और आप आसानी से 1 वीक तक रख के खा सकते हैं। और चाहे तो आप इसमें एक्स्ट्रा स्नैक्स भी, ड्राई फ्रूट्स भी ऐड कर सकते हैं। देखिए हम इस तरह से मिक्स करेंगे। पहले फुटाने और पोहा और जो भी आपके पास ड्राई फ्रूट्स हैं वो। और बच्चों को बहुत पसंद आता है ये स्नैक्स। इंशाल्लाह आप ये रेसिपी ट्राई करें और ये सारे मिक्स कर लेना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए हम सारी चीज़ों को मिक्स कर चुके हैं। माशाल्लाह बहुत टेस्टी और हेल्दी स्नैक्स है ये। इंशाल्लाह आप ये स्नैक्स ट्राई करें। आपको और अपनों का ख्याल रखें। याद से लाइक और सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज़।